स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम स्क्रॉल हर्मेटिक कंप्रेसर को कट करके अंदर से प्रैक्टिकली समझेंगे कि ये कंप्रेसर कैसे काम करता है और इसके अंदर कौन कौन से मेन पार्ट्स होते हैं। कंप्रेसर बॉडी एक्सप्लेनेशन दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये एक स्क्रॉल हर्मेटिक कंप्रेसर है। हर्मेटिक होने के कारण इसका मोटर और कंप्रेसर मैकेनिज्म पूरी तरह सील्ड बॉडी के अंदर होता है, जिससे लीकेज की पॉसिबिलिटी बहुत कम हो जाती है। स्क्रॉल मैकेनिज्म एक्सप्लेनेशन। अब ध्यान से देखिए, इसके अंदर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट फिक्स्ड स्क्रॉल और ऑर्बिटिंग स्क्रॉल। फिक्स्ड स्क्रॉल अपनी जगह स्थिर रहता है। ऑर्बिटिंग स्क्रॉल मोटर की मदद से घूमता है। जब ऑर्बिटिंग स्क्रॉल घूमता है तो रेफ्रिजरेंट गैस धीरे धीरे सेंटर की तरफ कंप्रेस होती जाती है। इस प्रोसेस में वाइब्रेशन और नॉइज बहुत कम होती है। सबसे पहले कंप्रेसर की स्क्रॉल साइड पर सर्कुलर कट किया गया है और अब नेक्स्ट स्टेप में टर्मिनल बॉक्स को कट किया जा रहा है। अब कंप्रेसर के शेल को लोअर बेयरिंग साइड से सर्कुलर कट किया जा रहा है। कंप्रेसर चैम्बर से फिक्स्ड स्क्रॉल को खोला जा रहा है।
तो दोस्तों, यह था स्क्रॉल हर्मेटिक कंप्रेसर का इंटरनल प्रैक्टिकल एक्सप्लेनेशन। उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सवाल कमेंट्स में जरूर पूछें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।